सो नाश्ते पे मैं आ गया। अभी ब्रेकफास्ट कर रहा हूँ। यार पता नहीं, मुझे अभी कंफर्म नहीं है क्योंकि मैं रेगुलर खाता आ रहा हूँ। मैं तकरीबन काफ़ी अरसा हुआ है। पर रात को पता नहीं मैंने क्या खाया था। हाँ, आते हुए रास्ते में मैंने, नहीं वो तो भी मतलब उस टाइम तो मैंने सहरी की थी ऑफ कोर्स। पर रात को मैंने कुछ खाया था रेस्टोरेंट में जिसने मतलब उल्टा सीधा खाया था। लाइक मिक्स खाया होगा मैंने, तो इसकी वजह से वॉमिट हुई थी, मुझे उल्टियाँ की थी मैंने। तो अभी आया हूँ ब्रेकफास्ट पे, जैसे आप लोगों को बताया कि आई एम गोना गो एंड हैव ब्रेकफास्ट। अम्मी नहीं थी, अम्मी गई थी मदरसा। रमज़ान में ऐसा होता है कि मैं अम्मी मदरसा जाती है, वहाँ पे बयानात होते हैं, सबक पढ़ाया जाता है और अहादीस वगैरह ऑल दैट्स। तो मैंने खुद ब्रेकफास्ट रेडी की थी, रेडी किया है मैंने, मेरा मतलब है। और सिस्टर बिजी थी, घर का कुछ काम था वो कर रही थी। तो लेट मी शो यू दिस ना। मैं कुछ ज़्यादा खाता नहीं ब्रेकफास्ट में, बट दो हाफ फ्राई एग्स ये मेरा रेगुलर है, विद जो ग्लास मिल्क। बस एक नान हो रोनी। और ये जो है ये सहरी में आया है हमारे घर, मतलब फैमिली जब सहरी कर रही थी उस टाइम आया। अभी मैंने सिर्फ इसको वो किया है, फ्राई किया थोड़ा सा। और बस यही मेरा ब्रेकफास्ट, ये मेरा रेगुलर ब्रेकफास्ट है। तो अभी कर रहा हूँ यार, क्या करूँ। अब मैं कर रहा हूँ तो जस्ट आप लोग इन्जॉय करें वीडियो को। आज रोज़ा नहीं रख पा सका, आई एम सॉरी फॉर दैट। मैं खुद आई आई फील गिल्टी फॉर इट। बट क्या करूँ यार, हेल्थ प्रॉब्लम्स आ जाते हैं। तो अभी थोड़ा सा खाना होगा मुझे, क्या करूँ यार। एक मिनट में कैमरे को यहाँ पे फिक्स कर देता हूँ फर्स्ट। वेट अ मिनट यार। ओके, आई थिंक इज वेरी राइट। रोज़ा मतलब रखना चाहिए। मैं बिल्कुल, मेरी हालत ख़राब थी, मैंने उल्टियाँ की तो उल्टियों की वजह से रोज़ा टूट जाता है, क्योंकि उस टाइम मुझे पानी पीना था, ज़रूरी था। मैंने अम्मी से बोला, मैंने कहा अब क्या करें। पर इंशाल्लाह ये रोज़ा मैं रखूँगा ईद के बाद। हाँ, वीक वीक सा फील हो रहा है मुझे। जब उल्टियाँ आप कर लेते हो तो यू फील लिटरली वीक। नो, यहाँ पे बस जाता है यार, नवारा नीचे नहीं जाएगा तो दूध पीना पड़ता है। मुझे हाफ फ्राई बहुत ज़्यादा पसंद है, मतलब मैं ब्रेकफास्ट हाफ फ्राई के बगैर नहीं कर सकता। रेस्टोरेंट में मैं जो सहरी करता हूँ उसमें बहुत कुछ होता है, इतना कुछ हम सहरी में नहीं खाते। पर एक चीज़ हमारे लिए नहीं होती, मैं आप लोगों को बता दूँ, हमारे रेस्टोरेंट के अपने रूल्स है। उसमें मतलब एग्स वगैरह, ऑमलेट, हाफ फ्राई, ये सब कुछ बनाना ये एम्प्लॉयज़ के लिए नहीं होता, कस्टमर्स के लिए होता है, क्योंकि ये चीज़ रेडी नहीं पड़ी होती। अदरवाइज हमें मना नहीं की जाता, मतलब हम कुछ भी खाए। शेल्टन में हमारा ऐसा हिसाब है कि आपको खाने पे नो कम्प्रोमाइज़। आपको बोलते आपके सीनियर्स, आपके मैनेजर, आपके सुपरवाइज़र के भाई खाओ, खाने में नो कम्प्रोमाइज़। और इसके अलावा फिर काम, यू हैव टू डू इट।
Can you guys hear me? ओए सही है। अभी इंटरनेट वाला आ जाएगा, कोई इंटरनेट का इशू था, भाई ने बोला कि भाई कि मुझे पैसे भी नहीं दिए। Sekarang sekarang dulu oh ini Pak sih boleh rugi sama hai nah hमारे पास साथ है वो तब से आगे पड़े बल नहीं मोले तू भी नहीं पाते रुके telefon में पैसे ना कावे welcome mescal ver porque mescal servir शी मिल्क और हाफ फ्राई ये मेरा रेगुलर है। इसके अलावा मैं ब्रेकफास्ट नहीं कर सकता, बचपन से आ रहा हूँ मैं। 2015 से मैंने अपना मतलब सब कुछ अपने हिसाब से चलाना शुरू किया, मतलब खाने के लिहाज से कि मैं एग्स रेगुलर हो ब्रेकफास्ट में। मेरा अब्बू आता है एग्स पूरे ट्रेज आता है, वो हमारी फैमिली यूज़ करती है। तो मेरे लिए जो एग्स बनाई जाती है हाफ फ्राई, उसमें नमक नहीं होता, और जो मिल्क है इसमें शुगर नहीं होता। तो ये एक चीज़ है, इस तरह होता है मेरा ब्रेकफास्ट। बाकी कुछ खास नहीं इसमें। अभी मैं अभी तक मैं फ्रेश नहीं हुआ हूँ, सही है। मुझे भूख लगी थी, मैंने वही किया था। तो क्या कर रहा हूँ, अच्छा नहीं लगा। रोज़ा भी हो, घर में भी सबका रोज़ा है और मेरा आज नहीं है, क्या करें। मैं जाके ना रेस्टोरेंट में मतलब बताऊंगा कि मेरा रोज़ा नहीं है, पर मुझे शर्म आएगी यार, बहुत बुरी बात है। मतलब वो लोग पता नहीं क्या सोचेंगे कि यार ये, पर क्या करो। राइट, तो ब्रेकफास्ट भाई मेरा हो गया, आई एम रेडी, आई एम डन। अभी ये सारा सब कुछ प्लेट्स वगैरह नीचे लेके जाऊंगा किचन पे, क्योंकि मैं अभी किचन से एक ऊपर फ्लोर है, वहाँ पे हम अपना नाश्ता सब कुछ करते हैं, वहाँ पे अपनी जगह है, पर मैं यहाँ पे बैठ जाता हूँ अक्सर। मुझे ये जगह पसंद है, तो यहाँ पे मैं अक्सर बैठ जाता हूँ, यहाँ पे मैं ब्रेकफास्ट करता हूँ। मुझे वहाँ नहीं बैठा जा सकता, क्योंकि हम परेशान लोग हैं, पशून, हम ज़मीन पे खाना खाते हैं। आजी पैदा होती है इंसान में इस चीज़ से, पर मैं ज़मीन पे नहीं बैठ सकता। आसान मतलब बैठ जाता हूँ यार, रेगुलर आता रहा हूँ, मैं बैठता रहता हूँ, पर यहाँ पे मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं हमेशा टेबल्स पे कुछ हो या खड़ा हो के यार टेबल पे, यार बहुत बुरी आदत है मेरी वो खड़े होने की, तो मुझे खुद पसंद नहीं है क्योंकि खाना नहीं लगता। तो पर वो है कि टेबल पे मैं खाना खा लेता हूँ आसानी से।
मैं ऊपर जा रहा हूँ अपने रूम में। ये मैं नीचे आके वापस ये प्लेट्स वगैरह लेके जाऊँगा अच्छे बच्चों की तरह। और अभी एक मसला है यार, मैं भी आप लोगों को बताता हूँ। ओके, रात को मैंने ये मेरा शर्ट रह गया है यहाँ पे। मैं अपना यार एक मिनट मैं पर्स वगैरह रख लूँ, क्योंकि यार ये पर्स साला बिजली भी नहीं है। हमारे यूपीएस का इशू है। बाय द वे आप लोग सोचेंगे कि यूपीएस किधर गया आपका अगर बिजली नहीं है तो। वो क्या बोलता है इसे, एक मिनट यार, मैंने रखे थे हेडफोन में रख दे गए यार। मेरे पास हेडफोन था। हाँ ये रहा। एक मिनट, वो चीज़ जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ वो ये है कि मैंने जो किया था ना वार्मर, अभी मैं अपने रूम में वॉशरूम में आप लोगों को सब कुछ क्लियर बता देता हूँ कि भाई मेरा तबीयत ख़राब थी, इसलिए अब रोज़ा भी नहीं रख सका और मसला बन गया था। तो मैंने इसलिए अफ्तारी की। हमने सॉरी, आप लोग पता नहीं क्या सोचेंगे यार कि सॉरी अफ्तारी नहीं, आई मीन मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट। और वो भी कुछ ऐसा ख़ास ब्रेकफास्ट नहीं था, बस नॉर्मल जो था वो खाया। पर ये है कि मैं ये विंडो खोल देता हूँ यार, लाइट सही नहीं आ रही। अभी लाइट सही आ रही, सही है ना अभी? हाँ। अच्छा, तो मैं क्या बता, कहना पड़ा यार, हम रियली सॉरी यार। आप लोग कुछ नहीं सोचो इतने, मतलब यार इंसान की तबीयत ख़राब हो जाती है, आ जाते हैं यू नो प्रॉब्लम्स इश्यूज आ जाते हैं। बट सो रात को मेरी मतलब मेरे रेस्टोरेंट में हमारा जो मैनेजर था वो, उनकी तबीयत ख़राब थी तो वो गए थे अफ्तारी के बाद, अफ्तारी करके। इंसान है यार, कुछ भी हो सकता है। एनीवे, it's a nice day and I can see the sunlight out there. Hope to see you in the next video. Take care. All that's long. Till next video. And one thing more. Pray for me, pray for my health, and I will be back with complete energy, with healthful, free. You're gonna see soon. So goodbye, and I'm gonna take a picture for for thumbnail. So it's gonna be a picture for thumbnail. Woo! Goodbye. Hey, so नाश्ते पे आ गया और अभी मैं नाश्ता कर रहा हूँ। रात को उल्टियाँ की थी यार, रेस्टोरेंट से आके पता नहीं क्या खाया था, उल्टियाँ की थी, तबीयत बिल्कुल ख़राब थी। अभी ब्रेकफास्ट रेडी किया अपने लिए। अम्मी गई थी मदरसे, रमज़ान में मेरी अम्मी जाती है मदरसे, यू नो वहाँ पे सबक वगैरह पढ़ा जाता है और यू नो अहादीस वगैरह बयान होते हैं। तो अभी मैं खा रहा हूँ, आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि सिंपल सा खाना खाता हूँ।